यदि आपके भी स्नैपचैट वीडियो में आवाज़ नहीं आ रही, स्नैपचैट में आप कोई भी वीडियो रिकॉर्ड करते हैं लेकिन रिकॉर्ड करने के बाद उस वीडियो में बिल्कुल ही नहीं आवाज़ आ रही है, एकदम साउंड नहीं आ रहा है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे इस वीडियो में मैं आपको इसका सलूशन देने वाला हूं। तो वीडियो को कंप्लीट लास्ट तक देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को ज़रूर दबा लीजिए। अब देखिए, सबसे पहला काम आपको करना है, आपको जाना है अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में आ जाने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको सर्च करना है स्नैपचैट सर्च करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए स्नैपचैट में अपडेट का ऑप्शन आ रहा होगा, यहाँ से प्ले स्टोर से आपको स्नैपचैट को पहले अपडेट कर लेना है। कई बार अपडेट ना होने के कारण भी यहाँ पर छोटे मोटे बग आ जाते हैं, जिसकी वजह से स्नैपचैट के वीडियो में हम रिकॉर्ड करते हैं तो उसमें साउंड नहीं होता है। तो यहाँ पर आपको अपडेट कर लेना है। यदि अपडेट मांग रहा होगा तो अपडेट हो जाने के बाद यहाँ पर दूसरा काम आपको करना है, आपको यहाँ से इसे क्लोज कर देना है। अब यहाँ पर आपको स्नैपचैट को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहीं पर आप गलती कर देते हो, यहाँ पर एक परमिशन मांगी जाती है अलाउ की, इसे आप अलाउ नहीं करते, डोंट अलाउ कर देते हो। यहाँ पर क्या करना है, ओनली वाइल यूजिंग द ऐप वाला जो ऑप्शन है यहाँ से इसे अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद अब यहाँ पर आपको दूसरे नंबर की सेटिंग करनी होगी, यहाँ से स्नैपचैट को क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद जो हमारा स्नैपचैट है उस पर यहाँ पर होल्ड करके रखिए। होल्ड करने के बाद यहाँ पर देखिए आई बटन का एक ऐप इन्फो नाम से ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर पहली सेटिंग आपको करनी है, फोर्स स्टॉप का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से इसे कर दीजिए फोर्स स्टॉप करना है। उसके बाद यहाँ पर दूसरे नंबर की मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग आपको करनी है, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा परमिशन नाम से, इस पर क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको चेक करना है कोई भी परमिशन यहाँ पर डोंट अलाउ पे तो नहीं है। यदि कोई परमिशन डोंट अलाउ या फिर नॉट अलाउड पे होगी, सभी परमिशन को यहाँ पर अलाउ कर देना है। यहाँ पर एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, माइक्रोफोन का ऑप्शन मिलेगा। क्या होता है, ये ऑप्शन यहाँ पर नॉट अलाउड पे होता है। यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ, नीचे आएंगे नॉट अलाउड में माइक्रोफोन का ऑप्शन देखेंगे, नॉट अलाउड पे होगा, इस पर क्लिक कीजिए और ओनली वाइल यूजिंग द ऐप वाला जो ऑप्शन है इसे यहाँ से अलाउ कर दीजिए। ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। उसके बाद यहाँ से बैक जाइए, स्टोरेज यूजेस का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर देखिए क्लियर कैश करना है। इतना करने के बाद अपने फ़ोन को एक बार के लिए रीस्टार्ट जरूर कर लेना है। रीस्टार्ट करने के बाद अब यहाँ पर आपकी जो प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। स्नैपचैट के वीडियो में साउंड भी आने लगेगा। कोई भी दिक्कत आती, कोई भी क्वेश्चन है नीचे कमेंट करके बता सकते हैं।